जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम समीर है और ये मेरे साथ दोस्त मेरे मौजूद हैं। आज हमारा पहला व्लॉग है और हम वाटरफॉल जा रहे हैं। कौन सी वाटरफॉल? नूरी वाटरफॉल जा रहे हैं। ये हमारे साथ हसनैन भाई मौजूद हैं, हसन भाई, ये राजा मुबीन साहब शहजाद से। हसन भाई कितना टाइम लगेगा हमें तकरीबन जाने में? तकरीबन अभी हम खड़े हैं इस्लामाबाद में और तकरीबन यहाँ से हमें 1.5 या पौने 2 घंटे लग जाएंगे। 1.5 या पौने 2 घंटे लग जाएंगे। हम तो कभी गए नहीं है नूरी वाटरफॉल, कैसी आप बताएं ज़रा हमें। है तो अच्छी, तो अब जाके देखते हैं। ये हम लोग सामने कोवली रोड पे एंटर हो गए हैं और बहुत खूबसूरत रोड है। यहाँ से कोनाल का सफ़र तकरीबन 9 किलोमीटर का है। चलें आप लोग सफ़र एंजॉय करें। ये हमारे मुबीन भाई और हसनैन साहब जा रहे हैं। ये मोनाल हम पहुंच गए हैं, आप देख सकते हैं। मोनाल रेस्टोरेंट टॉप पे आता है यहाँ पे। अभी ये रास्ता हाईलैंड की तरफ जा रहा है। 3 किलोमीटर है तकरीबन यहाँ से हाईलैंड का सफ़र। बहुत ही खूबसूरत रोड है, आप देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत, बहुत मज़े का मौसम है यहाँ पे। आखिरकार हम जबरी पुल तक पहुंच गए हैं। नीचे आपको पानी भी नजर आ रहा होगा थोड़ा। ऑफ रोड ट्रैक शुरू हो गया। यहाँ से तकरीबन नूरी वाटरफॉल तकरीबन 15-20 मिनट की दूरी पे है और बहुत मज़े का रास्ता है। ये भी बहुत प्यारा व्यू आ रहा है।
बड़ी इमाम हाउस तक हम पहुंच गए। नीचे जाना, नीचे जाना। तो फिर हम फाइनली पहुंचे हैं जी नूरी वाटरफॉल के करीब। तो बाइक हमने पीछे पार्किंग में खड़े कर दिए। तो अभी ये तकरीबन 15 से 20 मिनट का ट्रैक है। तो देख सकते हैं आते हुए हमने कुछ लेज़ और बोतल वगैरह पकड़ ली थी। दिखाओ भी क्या क्या चीज़ हमने ली। हमने बोतलें वगैरह ली हैं, लेज़ वगैरह लिए हैं। जी तो फिर जैसा कि आपने वीडियो देखी, बहुत अच्छी जगह है, फैमिली के लिए बहुत अच्छी जगह है। तो आप भी हैं अपनी फैमिली के साथ। तो अब हम पूछेंगे भाइयों से, भाई को कैसे लगी। भीम भैया आपको कैसी लगी? बहुत मज़े की जगह है, हमने बहुत इंजॉय किया है। आप भी आएँ, आपको मज़ा आएगा। लेकिन आप भी आएँ, बहुत मज़े की जगह है, बहुत प्यारी जगह है, बहुत खूबसूरत जगह है। आप भी आएँ, जगह देखें, बहुत मज़े की। अच्छा, हसन भाई ने जैसा कहा था हमने कि जगह बहुत मज़े की है, बहुत फिट व्यू था। तो अभी हम वापस घर की तरफ रवाना हो चुके हैं और ये हमारा पहला व्लॉग था। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो समीर व्लॉग्स चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इंशाल्लाह मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।